આજના મોબાઈલના યુગમાં લોકો પુસ્તકથી અડગા થઈ ગયા છે લોકો મવાંચન પ્રત્યેનો લગાવ ઓછો થઈ રહ્યો છે ત્યારે લોકોમાં મવાંચન પ્રેમ વધે તે માટે મહારાષ્ટ્રના એક વ્યક્તિ પોતાની કારમાં પુસ્તકો વેચવા નીકળી પડ્યા છે મેરા નામ સદાનંદ આત્મારામ જોશી મેં મહારાષ્ટ્ર કે કોલ્હાપુર જિલ્લે સે આતા હું ઓર ફિલોસોફી મેં મેને એમએ કહ્યા બાદ મેં મેરે જો ટીચર છે उन्होंने बुक्स के रीडिंग को बढ़ाने के लिए अलग अलग तरीके बताए मुझे और मुझे भी रीडिंग का बहुत शौक है तो मैं पहले महाराष्ट्र में हर तालुका हर डिस्ट्रिक्ट ऐसा साल भर मैं घूमता था और हर ऐसे स्टॉल लगाता था छोटे छोटे और महाराष्ट्र का ये पूरा अच्छा कैंपेन कम, करने के बाद अभी मैं गुजरात में आया हूँ मैंने अभी राजपिटला से स्टार्ट किया है राजपिटला भरूच बाद में भावनगर आनंद सब जगह मुझे अच्छा रिस्पांस मिल रहा है और ज़्यादा से ज़्यादा छोटे बच्चे आते हैं अलग अलग तरीके से बुक्स हाथ से देखते हैं उनको मज़ा आता है और थोड़ा थोड़ा पढ़ने को पढ़ने के लिए मैं गाइड करता हूँ कौन सा बुक्स किस समय पढ़ना किस टाइप से पढ़ना ये सब मैं गाइड करता हूँ मूल महाराष्ट्र हाल जामनगर में पुस्तकों वेचता सदानंद आत्माराम जोशी पोता कार जिला जमनगर मार उतको वे जब से मैंने ये शुरुआत किया है तब से मेरा इससे इनकम भी अच्छा होता है और मेरा पूरा परिवार सेटल हो गया इससे ही आ, मैंने घर भी लिया खुद का इस, किताबे बेचते और इधर भी मैं आता हूँ तो जो मेरा जो खर्चा है तो उसके लिए जो लॉजिंग का खर्चा है रहने का खाने का वो सब निकल के थोड़ा पैसा मिलता है लेकिन मैं उसमें समाधानी हूँ मैं इसमें सेटिस्फाइड सेटिसफाइड हूँ क्योंकि मेरा खर्चा भी निकलता है लोगों को अच्छा काम मिलता है और मोबाइल की आदत ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को हो गई है उससे छुटने से छुटाने चुट, छुड़वाने के लिए केवल एक ही तरीका है किताब पढ़ना और किताब से अनेक फायदे वो तो सबको मालूम है लेकिन वो होता नहीं उनसे तो उनको मोटिवेट करना ये बड़ा बड़ा काम है और हाँ जामनगर में बहुत अच्छा रिस्पांस है और इधर मैं एक्चुअली दो महीने रहने वाला था लेकिन अभी पांच महीने इधर रहा हूँ एक्चुअली क्योंकि इधर पहले जानवरी में आया और मार्च में जाने वाला था मेरा प्रोग्राम लेकिन आगे राजकोट और मोरबी में हिट ज्यादा है उसके वजह से इधर रहा लेकिन अभी भी रिस्पांस अच्छा है इधर बुक्स मेरा मैंने पहले जब मेरा बिजनेस महाराष्ट्र में था तब अलग-अलग प्रकाशनों से मेरी अच्छी-अच्छी मुलाकातें होती थी उनसे माल आता है मुंबई से किताबें आती है मेरी तब मुंबई पुणे से किताबें आते है, अभी ट्रेवल्स का सुविधा है सब जगह किताबें आती अच्छी है, है। सदानंद जोशी पोते એમે ફિલોસોફીનો અભ્યાસ કર્યો છે તેમણે પુસ્તકોને જ પોતાનું જીવન સમર્પિત કરી દીધું છે અને વધુને વધુ લોકો પુસ્તક વાંચે તેવા આગ્રહ સાથે તેઓ શહેર શહેરમાં ફરી રહ્યા છે ખાસ વાત તો એ છે કે આ કામમાંથી તેઓએ પોતાની કાર અને મકાન પણ ખરીદી લીધા છે